बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, ये होंडा रिबॉन 2008 मॉडल है। इसका जो मसला है, कस्टमर की कंप्लेन है। वो कंप्लेन ये है कि गाड़ी का जो साउंड है, इंजन साउंड है, वो बहुत ज़्यादा है और बहुत ज़्यादा आवाज़ है गाड़ी के अंदर। तो हमने इसको चेक किया और अच्छी तरीके से चेक किया है। तो गाड़ी की जो बेल्ट वाली साइड है, जहाँ ऑल्टरनेटर लगा हुआ होता है गाड़ी का, या और इंजन पुली, वाटर बॉडी पुली और मज़ीद दीगर पुलियाँ, स्टीयरिंग पंप की जो पुली होती है वो होती हैं। तो इंशाल्लाह आपको चेक कराते हैं, वीडियो में स्टार्ट करा के दिखाते हैं कहाँ आवाज़ है, कैसे आवाज़ है, क्या मसला है। वीडियो स्टार्ट करते हैं, गाड़ी स्टार्ट करते हैं आपके सामने इंशाल्लाह। ये देखें, ये हमारी गाड़ी स्टार्ट हो गई है। बाहर चलते हैं। ये देखें आप, आपको आवाज़ आ रही होगी किस तरीके का साउंड है गाड़ी के अंदर और कितना शोर है। डिस्टर्ब वाला है ये साउंड, अंदर भी फील हो रहा है। तो सबसे पहले जो मेन चीज़ चेक करी जाएगी वो इसका ऑल्टरनेटर है। ऑल्टरनेटर के अंदर बेरिंग होते हैं इसके, और वो चेक करे जाएंगे। ये देखें, ये इसका मेन तार है, ये इसका ग्रिप है, ठीक है ना। ये ऑल्टरनेटर आपके सामने लगा हुआ है। इसकी बेल्ट उतरेगी और फिर इसके ये ऑल्टरनेटर बाहर आएगा। फिर इसका सबसे पहले यही चेक करा जाएगा बाहर निकल के। फिर ये जब खुलेगा तो बेल्ट लूज़ हो चुकी होगी। आगे और मज़ीद दीगर जो पुलियाँ वगैरह हैं, जो इसकी पावर पंप की हैं, टर्सनर की हैं। मेन चीज़ टर्सनर है इसके अंदर, एक टर्सनर वाली पुली है। और एसी का कंप्रेसर है, वो मसला है, ठीक है ना। उसका कहीं वायरिंग वगैरह, क्लच वगैरह जाम तो नहीं है, ये चीज़ है। तो इंशाल्लाह इसको खोलते हैं, आपको दिखाते हैं इसकी फ़िटिंग क्या है, किस तरीके से खुलेगा, और इसको चेक कराते हैं आपको। सबसे पहले बैटरी की मेन तार उतरेगी ताकि कोई शॉर्ट वगैरह नहीं हो उसके अंदर। ज़ाहिर सी बात है, हम ऑल्टरनेटर खोलेंगे तो उसकी मेन तार खोलनी पड़ेगी हमें। तो बैटरी की तार उतारेंगे। ये इसका मेन तार खुलेगा, फिर ग्रिप निकलेगा, ये बेल्ट उतरेगी। ये बेल्ट टेस्नर की मदद से उतरती है, इसके अंदर टेस्नर लगा हुआ है। टेस्नर कहते हैं, पुरानी गाड़ियों के अंदर बोल्ट वगैरह की सेटिंग आई है, इन गाड़ियों में टेस्नर है। ये देख सकते हैं आप, मैं आपको दिखाता हूँ। बेल्ट हमने उतार दिया है। ये देखिए, ये लगा हुआ है टेस्नर। ये तीर का निशान आपके सामने आ रहा होगा, मैं आपको दिखाऊंगा। ये टेस्नर है और ये इसका बेल्ट हमने उतार दिया है। सबसे पहले ये बोल्ट खोला हमने ऊपर वाला। एक बोल्ट इसका नीचे लगा हुआ होता है जनरेटर का, बआसानी ये बाहर आ जाता है। ये देख सकते हैं आपके सामने है। ये हमने मेन तार भी खोल ली है इसकी, ये देख सकते हैं आप। ये इसका ग्रिप है, ये भी निकाल लिया है। ये एसी का ग्रिप है, कंप्रेसर का, वो भी अलग कर लिया, ऐसी वायरिंग के साथ अटैच होता है। ये थोड़ा सा फिक्स हुआ हुआ होता है, इसको थोड़ा सा मूवमेंट करनी पड़ती है ताकि ये आहिस्ता आहिस्ता बाहर आए। खुल चुका है आपके सामने, देख रहे हैं। दोस्तों, मेरे चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को प्रेस करो ताकि जल्द से जल्द मेरी नई वीडियो आपके पास पहुंच सके। देख सकते हैं आप, ये निकल गया है जी। ये देख लें, आपके सामने ये बाहर आ गया है।
एक क्लिप लगा हुआ है इसका नीचे रह गया है, एक ऊपर क्लिप लगा हुआ रह गया है। क्लिप निकाल के दिखाते हैं आपको। ये देखें, क्लिप निकाल दी है हमने। ये आ गया इसका जनरेटर। इसको जनरेटर भी बोलते हैं लोग, ऑल्टरनेटर भी कहा जाता है। चार्जिंग के लिए होता है ये गाड़ी की, देख सकते हैं आप। पुली हमने इसकी हिला के चेक करी है, आगे पीछे करके चेक करी है। इंशाल्लाह इसको मशीन पे लगा के चेक करेंगे। इसके अंदर हमें इतना मसला नहीं लग रहा है, और दीगर चीज़ें चेक करते हैं इसकी, फिर आपको बताते हैं इसके अंदर मसला क्या है, क्यों इतना साउंड है गाड़ी के अंदर, क्यों इतना शोर है और किस वजह से है। एक सामने की साइड पे बेरिंग होता है इसका, और एक ऊपर वाली साइड पे बेरिंग होता है। ये एंड वाली साइड पे जब ये खुलता है, अंदर इसके दो बेरिंग मौजूद होते हैं जो कि सीज हो जाते हैं, लेकिन ये पुली बिल्कुल फ्री घूम रही है अभी। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों, इसका फॉल्ट ट्रेस हो चुका है। इसका फॉल्ट जो है मैं आपको दिखाता हूँ स्क्रीन पे। गाड़ी के इंजन में जगह कम होने की वजह से मैं आपको वहाँ नहीं ले जा रहा हूँ जहाँ इसका फॉल्ट है, और मैं आपको स्क्रीन पे दिखाता हूँ अभी। ये देख सकते हैं आप, ये टेस्नर है। टेस्नर के अंदर एक बेरिंग होता है, वो बेरिंग सीज हुआ है। उसकी आवाज़ थी, काफ़ी ज़्यादा आवाज़ थी इसके अंदर। तो अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों, इसका मसला हल हो चुका है बिल्कुल अच्छी तरीके से। उम्मीद है दोस्तों आपको मेरी वीडियो समझ में आई होगी। ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ताकि और भाइयों के काम में आसानी पैदा हो। अल्लाह पाक आपके काम में आसानी पैदा करे और आपको आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे आपसे। अल्लाह हाफ़िज़।